हेलो गाइस, आज हम एक प्याव का अनबॉक्सिंग करने वाले दोस्तों। और जैसा कि गर्मी का मौसम आ गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं मैं एक प्याव लाया हूँ। और दोस्तों मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग भी अपने एक छत पे एक प्याव डालें और उसमें पानी जरूर डालें दोस्तों। दोस्तों ये गर्मी का मौसम है और सबको दोस्तों प्यास लगती है दोस्तों। जैसा कि देख सकते हैं आप, धूप कितनी तेज़ है, बहुत तेज़ धूप है दोस्तों। एक प्याव रखें अपने छत पे और उसमें पानी भरे ज़रूर दोस्तों। ये पानी है दोस्तों, पानी ज़रूर भरे ताकि दोस्तों पंछियों की प्यास को हम बुझा सके दोस्तों। दोस्तों कैसी लगी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना दोस्तों।